मैंने सुना था ये रोड अच्छी बन गई है, इसलिए आज इस रास्ते से मैं आ रहा हूँ। चलो भाई कोई नहीं, इतना बन गया है तो ये भी बन ही जाएगा। फिलहाल देखते हैं कहाँ तक ऐसी सड़क मिलती है। पीछे की सड़क तो बन गई है। ये देखो भाई, ये स्टाइल देखो बैठने का। इस पूरे रोड को खरोच दिया गया है भाई, इसीलिए। सैनिटाइज भाई, पूरा मार्केट सैनिटाइज किया जा रहा है, क्या बात।